बिजली चमक रही है इस टाइम और पिंडी में तो तूफान आ गया है, तूफान। और इस्लामाबाद में भी यही सूरत हाल। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे और आप सब अपनी हिफाजत खुद फरमाइए। अच्छा, अभी अंडर पास आने वाला। इफ आई गेट अ चांस टू शो यू गाइस तो आई विल टेल यू कि मुझे कौन सा वो अंडर पास पसंद है जो रात को मैं आपको कहती हूँ मैं दिखाऊंगी, ब्लॉग 2 बनाऊंगी और टाइम उसमें निकल आया है। So I'm just having the songs and driving at night. Let's enjoy, guys! Yahoo! A bit drama, I know. वाह, बहुत तेज चल रही है। ये अंडरपास आ रहा है और ये स्टॉर्म देखिए कितना तेज आया और अल्लाह खैर करे, अल्लाह रहे। आई नो कि मैंने सॉन्ग्स लगाए हुए हैं लेकिन मैं बाकी का जब लिया तो मैं मोबाइल एक हाथ में पकड़ूँ ये सॉन्ग्स बंद करूँ। ये अंडरपास, लेट्स गो गाइस, लेट्स एंजॉय। अल्लाह रहम करे। थोड़ी सी खुशी भी होनी चाहिए एंजॉय करने के लिए, बट जब एंजॉय करने का सोचती हूँ तो डर लगता है। आई एम सो स्केयर्ड पर्सन। लुक दिस।